हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का फिर से एक बार एक नई वीडियो के साथ जो आप लोग के लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाला है। दोस्तों, हॉस्पिटल वर्क में जैसे ही आप लोग जाते होइएगा, मन में एक जहन चलती होगी वेंटिलेटर को लेकर। दोस्तों, आज यह वीडियो वेंट के पर्पज से ही बनाने वाले हैं, जिसमें वेंट का लगभग कंप्लीट जानकारी आपको देंगे। एक नया स्टाफ जब भी हॉस्पिटल वर्क में जाता है, आईसीयू में वर्क करने जाए या ओटी में वर्क करने जाए, एक नया स्टाफ हो एक पुराना स्टाफ हो, वेंट को ऑपरेट करना बहुत डिफिकल्ट उसके लिए लगता है। तो दोस्तों, आसान तरीका से आज हम वेंट के बारे में आपको कंप्लीट जानकारी बताने वाले हैं। इस वीडियो को देखने के बाद आप वेंट को चलाना बिल्कुल एक बच्चे के समान हो जाएगा। तो दोस्तों, बिना देरी किए हुए चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, वेंट में मेनली 3 पार्ट्स में आप इसको डिवाइड कर दीजिए। ये मॉनिटर वाला फर्स्ट पार्ट ये डिस्प्ले है, जिसमें आपको पूरे डाटा दिखेगी। देन सेकेंड ये मेंस वाली पार्ट है, और थर्ड जो है सो आपका कंप्रेसर है। दोस्तों, ये कंप्रेसर जो है सो आपका वेंट में जो भी प्रेशर आपको वाटर टाइडल वॉल्यूम जो जिसको बोलते हैं, जो आप डिलीवर करते हैं, वो यहीं से जनरेट होता है। तो दोस्तों, स्टार्ट करते हैं शुरू से। सबसे पहले आप देखिएगा वेंट का। वेंट में आप मेंस सप्लाई जो है सो आपको इलेक्ट्रिक से देना पड़ेगा। तो मेंस सप्लाई के लिए आपके पास ये वायर होगा, जिसको आप मेंस से कनेक्ट कीजिएगा और स्विच ऑन कीजिएगा। स्विच ऑन करते ही आपके पास 3 ऑप्शन मिलेंगे। पहला बटन है मेंस का, मेंस ऑन कीजिएगा। मेंस ऑन करते ही जो है सो वेंट के अंदर इलेक्ट्रिक सप्लाई ऑन हो जाएगी। देन आफ्टर आप इनके मेंस को वेंट के मेंस को ऑन कीजिएगा। देन आफ्टर आप वेंटिलेटर को ऑन कीजिएगा। ऑन करते ही आपका वेंट ऑन हो जाएगा। को ऑन करने से पहले एक और खास बात को ध्यान में रखना है कि वेंट जब भी आप चालू कीजिएगा, उसमें ऑक्सीजन सप्लाई आप दीजिएगा। ऑक्सीजन सप्लाई देने के लिए आप का जो वेंटी से जो है सो आप डायरेक्ट सेंट्रल जो आपके पास ऑक्सीजन सप्लाई होगा, उसको इससे कनेक्ट कीजिएगा। जैसे मेरे पास ये सेंट्रल जो है सो ऑक्सीजन सप्लाई है, इसको हम डायरेक्ट इससे कनेक्ट करेंगे। ये कनेक्शन हो चुका है मेरा, और इसको ऑन कर देंगे। अब जो है सो ये मेरे वेंट में ऑक्सीजन सप्लाई हो चुकी है। देन आफ्टर इसमें कंप्रेसर ऑन करना है। नीचे मेरा कंप्रेसर है, इसके बटन को ऑन करेंगे, मेरा कंप्रेसर ऑन हो चुका है। जैसे ही कंप्रेसर ऑन करेंगे, मेरा वेंट स्टार्ट हो गया है। और वेंट जो स्टार्ट हो गया है, तो दोस्तों इसमें बहुत सारे मोड है। किस मोड में हम पेशेंट को रखना है, उस मोड के अकॉर्डिंग जो है तो इस वेंट को हम सेटअप में देंगे। तो सबसे पहले चलेंगे हम इसमें। जैसे मान लेते हैं पेशेंट हम एडल्ट है, मेरे पास एडल्ट और पीडियाट्रिक दोनों में हम वेंट को ऑन कर सकते हैं। मान लेते हैं मेरे पास एडल्ट है, एडल्ट को लेंगे। पहला मोड आप देख सकते हैं CMV BC मोड हो गया, असिस्ट VC मोड हो गया, देन SIMV BC मोड हो गया, CMV PC मोड हो गया, असिस्ट PC मोड हो गया, SIMV PCS मोड हो गया, PSB ऑटो। बहुत सारे मोड है। जिस मोड में आपके डॉक्टर साहब बोलेंगे, उस मोड के अकॉर्डिंग जो है सो हम डाटा को सेट करेंगे। उससे पहले एक खास चीज़ जान लीजिए। उससे पहले जो है आपको वेंट सर्किट कनेक्शन होना चाहिए। वेंट सर्किट कनेक्शन करने के लिए हमारे पास HME फिल्टर जो है सो होना चाहिए। विदाउट HME फिल्टर हम वेंट सर्किट को कनेक्ट नहीं करेंगे। तो ये मेरा वेंट सर्किट है, जिसमें एक टी होना चाहिए, जो कि आप डायरेक्ट ET ट्यूब जो कि ET इंसर्शन होगा, उस ET से इसको कनेक्ट कीजिएगा। ये HME फिल्टर को जो है सो एक HME फिल्टर जो कि आपका इंस्पायरेशन वाला हो गया, और सेकेंड जो हो गया वो एक्सपायरेशन वाला हो गया, दोनों को कनेक्ट कीजिएगा। और देन आफ्टर एक HME फिल्टर जो कि आप पेशेंट के पास कनेक्ट कीजिएगा ET ट्यूब में, वहाँ पे होना चाहिए, और T पॉइंट से जो है सो पेशेंट के ET में कनेक्ट होना चाहिए। तो दोस्तों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगला वीडियो में आपको किस टाइप का वीडियो चाहिए, क्या नॉलेज चाहिए, उसके लिए आप हमको कमेंट करके बताइए। अगला वीडियो उससे रिलेटेड होगा। धन्यवाद।